हाय दोस्तों, देख सकते हैं लोकल ट्रेनों में लोग कैसे चढ़ते हैं चलती हुई ट्रेन में गाइस। अभी फ़िलहाल ट्रेन रुकी नहीं है, फिर भी देखिए कैसे जो है चढ़ रहे हैं। काफ़ी स्ट्रगल है इन बॉम्बे गाइस। जो भी बॉम्बे आ रहे हैं वह जो है इस तरह के संघर्ष का सामना रेगुलर करना पड़ सकता है। देख सकते हैं अभी फ़िलहाल जो है खड़े हो कर के लोग यहाँ पर ट्रैवल करेंगे। दोस्तों अभी फ़िलहाल मैं तो साइड में हो चुका हूँ आराम से, और बाकी का ये क्राउड देख सकते। तो इस तरह की स्थिति का सामना गाइस रेगुलर करना पड़ता है।